सोलन में बारिश होने से किसानों के चेहरों पे खुशी छा गई है। सूखते जा रहे खेत और फसलों को मानो बारिश और बर्फबारी नामक संजीवनी मिल गई है। यही वजह है कि किसानों की टूटती आस को सहारा मिला है और अब वे अच्छी फसल की उम्मीद करने लगे हैं। उनका मानना है कि उनकी फसल बारिश ना होने की वजह से कोहरे से खराब हो रही थी, लेकिन अब बारिश और बर्फबारी गिरने से किसानों को कोहरे से छुटकारा मिल गया है और उनकी फसल भी लहरा रही है। युवा किसान ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि उन्हें बारिश का पिछले काफी समय से इंतजार था और आज न केवल बारिश हुई है बल्कि ऊंचाई वाले क्षेत्रों में बर्फबारी भी हुई है, जिसकी वजह से उनके खेत पानी से तर हो चुके हैं और सूखी पड़ी जमीन में प्रचुर मात्रा में नमी आई है, जो खेती के लिए उपयुक्त है। उन्होंने कहा कि बारिश की वजह से उन्हें उम्मीद है कि इस बार फसल अच्छी होगी। हम किसानों को पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तो आजकल के टाइम में आप लोग देख ही रहे होंगे कि बरसातें कम हो रही है, तो जैसा कि आप लोग आज देख रहे हो कि आज बरसात भी अच्छी हो रही है, तो इस चीज़ से हम किसानों को बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। और जैसा कि आप लोग आज तक देख रहे थे कि जगह जगह बारिश जो कम हो रही थी, तो इससे किसानों की खेती बाड़ी के लिए बहुत ज़्यादा वो कम हो रहा था, नुकसान हो रहा था। जैसा कि आप लोग सब देख रहे हैं कि बारिश हो रही है हमारे यहाँ सोलन में, तो इस वजह से हमें जितने भी हम किसान हैं हमें बहुत बहुत सफलता मिल रही है कि हमारी जितनी भी फसलें हैं वो सारी उपजाऊ रहेगी। और हम आशा करते हैं कि जैसे ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये हमारी फसलें जो ख़राब हो रही हैं, अब ये जो बारिश शुरू हुई है इससे हमारी थोड़ी फसलों में नमी आ गई है, ज़मीन नमी खींच रही है, और हम उम्मीद करते हैं कि ये बारिश ऐसी लगातार चलती रहे और ताकि हमें किसानों को अच्छी फसल मिले। काफ़ी समय से यहाँ पे बारिश की समस्या थी, जिस कारण यहाँ पे काफ़ी नमी नहीं मिल पा रही थी धरती को, और बारिश होने के कारण आज यहाँ पे उपजाऊ धरती को यहाँ पे पानी की मिलने की नमी आने के कारण उनकी समस्या दूर हुई है और हम किसान भाइयों को भी इसका काफ़ी लाभ हुआ है। काफ़ी टाइम से बारिश भी नहीं हुई है और इस बारिश से किसानों को भी फ़ायदा हुआ है, बहुत खेतों में भी नमी छाई है और किसानों को बहुत फ़ायदा हुआ है। इतने दिनों से बारिश भी नहीं हो रही थी और सूखे सूखे हो गए थे खेत खुद भी, अब बारिश बुरिश होके भी बहुत अच्छा हो गया है।